एक दिन एक छोटी मासूम बिल्ली को एक खतरनाक आदमी रस्सी से पेड़ में लटका देता है। बिल्ली जोर जोर से अपनी माँ को पुकारती है और चिल्लाती है। तभी एक बंदर वहां आता है और उसको बचा लेता है। फिर उसके जख्म पे दवाई लगाता है और उसके लिए खाने के लिए केले लाता है और अपने साथ ले जाता है। फिर रात को वो बिल्ली को सेव खिलाता है। एक दिन वो आदमी कहीं जा रहा था तो उसको रास्ते में वही बिल्ली और बंदर मिल जाते हैं। वो आदमी बिल्ली को पकड़ लेता है। ये देखकर बंदर को गुस्सा आता है और वो आदमी को एक बहुत जोर से लात मारता है और उसकी पीठ पे चढ़ जाता है। फिर आदमी उस बंदर को अपने हाथों से पकड़ के पानी में फेंकने ही वाला होता है। तभी बिल्ली एक बड़े बंदर को बुलाकर लाती है और बंदर दोनों को बचा लेता है।